एक बंदर मजे से आइसक्रीम खा रहा होता है, लेकिन आइसक्रीम में चींटियां होती हैं। बंदर जैसे ही आइसक्रीम खाता है, चींटियां उसके पेट में चली जाती हैं। कुछ देर बाद बंदर पेट दर्द से जोर जोर से रोने लगता है। चींटियां उसके पेट को फाड़कर बाहर निकलने लगती हैं। ये देख बंदर का बाप घबरा जाता है और दौड़ कर आता है। बंदर को गोद में उठाकर जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचता है। हॉस्पिटल में नर्स बंदर को स्ट्रेचर पर रखकर इमरजेंसी रूम में ले जाते हैं। हॉस्पिटल में डॉक्टर उसका तुरंत ऑपरेशन करते हैं। बाहर बाप टेंशन में बैठा रोता रहता है। ऑपरेशन के बाद बंदर ठीक हो जाता है। फिर भी किसी ने इस पापा के लिए लाइक सब्सक्राइब